أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير معين. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سورة حوامیم میں سے سورة غافر کا یہ حسین انتخاب الحمدللہ ہمیں آیت نمبر 53 تک لے کر آیا ہے، جس میں پروردگار عالم یوں ارشاد فرما رہا ہے: وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابِ. یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر اس لحاظ سے کیا جا رہا ہے کہ دیکھو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ ایک لطیف اشارہ ہے، یہ ایک حسین سا ہم کہہ سکتے ہیں رب تسلی دے رہا ہے کہ حضرت موسیٰ کو فرعون جیسے طاغوت سے جس طرح پروردگار عالم نے نجات دی، اور کیا کیا پروردگار عالم نے، انہیں کتاب دی، عزت دی، فرعونیوں کی اس ذلت سے نجات دیا. ہدن و ذکرا لأولی الالباب، وہ کتاب دی، ڈیوائن بک، جو کہ ہدایت ہے اور ذکر ہے اولی الالباب کے لیے. اولی الالباب کا معنی آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، لبیب، لب کہتے ہیں عقل کو، اس لیے حوامیم کو حدیث نے کہا ہے لب القرآن ہے، یعنی قرآن کا مغز ہے، قرآن کی عقل ہے. تو یہ اولی الالباب جو ہے، صاحبان عقل جو ہے، وہی انہی سے اللہ کو توقع ہے، اور کہا ہے وہی جو ہے وہ ہدایت لیتے ہیں، کس سے؟ ڈیوائن کتابوں سے، جو پروردگار عالم دے رہا ہے. اچھا، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہاں سب ایک سے ایک صاحبان عقل، مؤمنین و مؤمنات تشریف فرما ہیں، جو کہ حوامیم سے عشق اور محبت کر رہے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے حوامیم میں سے ایک سورہ دخان بھی ہے، جو کہ شب قدر میں پڑھنے کے لیے روایات میں لکھا گیا ہے کہ ابھی سے اگر ہم اس کو پڑھنا شروع کر دیں، ان حوامیم کو، تو ہمیں شب قدر کو سمجھنے میں، درک کرنے میں، احساس کرنے میں بہت زیادہ مددگار ہو سکتا ہے. اور الحمدللہ ہم نے ان سوروں کا انتخاب کیا ہے. آیت نمبر 55 وہ کنکلوژن ہے اس تمام سٹوری کا کہ فصبر، فا آ گیا عربی زبان میں، آپ کو پتا ہے، یعنی نتیجہ. نتیجہ یہ ہے کہ اے نبی، اے میرے رسول، فصبر ان وعد اللہ حق، کہ آپ صبر و استقامت سے کام لو، جس طرح باقی انبیاء نے بھی صبر و استقامت سے کام لیا. کیوں؟ کیونکہ وعد الہی حق ہے. دیکھیں، نصرت اللہ کی جانب سے ہے، اللہ کا یہ وعدہ یعنی نصرت تھا. اور ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں اللہ نے کس کس ہستیوں کو نصرت نہیں دی. یہ مجھے ٹاپک اتنا پسند ہے. دیکھیں، یہ سورے ہمیں ہمارے ایمان کو مضبوط کس طرح سے کر رہی ہے، اس طرح سے کر رہی ہے کہ جب آپ قرآن پڑھتے ہو تو آپ کو کیا ملتا ہے کہ حضرت نوح تک نصرت پہنچی، فنجینہ ہو، جس طرح قرآن نے کہا وَمَن مَعَهُ فِي الْفُلْكِ، حضرت ابراہیم کو نصرت پروردگار عالم نے دی، قرآن میں ہے، یا نارو کونی بردن وسلاما. یقین ہے نا کہ حضرت ابراہیم تھے، نمرود جیسا شیطان بھی تھا، تو پھر دیکھو رب کا وعدہ کیسا پورا ہوا. حضرت لوط کو کہا او نجیناہ واہلہ اجمعین، حضرت یوسف سے کہا وکذالک مکننا لیوسف فی الارض، حضرت شعیب سے کہا ونجینا، حضرت صالح، حضرت حود، حضرت یونس، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و کل الانبیاء علیہم السلام کے بارے میں بار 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 قرآن نے کہا ونجینا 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 ونجینا. جب انسان اس کو پڑھتا ہے تو اتنا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے کہ حق کے لیے جو قربانی دینی ہے دو، صبر سے کام لو. کیوں؟ کیونکہ وعدہ الہی ہمیشہ پورا ہوتا ہے اور خدا نجات دیتا ہے. لیکن یہ نصرت، یہ نجات الہی، اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں. ڈیفینیٹلی ہم سمجھتے بس یوں پٹخ سے یہاں پہ مشکل پیش آئی اور فوراً ہمیں نصرت مل جانی چاہیے. نہیں، ایک عجیب آیت ہے سورہ بقرہ کی، آیت نمبر 214، جس میں یوں کہا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کیا تم سمجھتے ہو بس یوں ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے، یوں ہی پروردگار عالم تم پر رحمت کا نزول کر دے گا اور تم ان تمام مشکلات سے نہ گزرو جس سے پچھلی امتیں گزری تھی، اور ہم ایسی چلے جائیں.
اتنی مشکلات آئیں گی ٹھیک ہے کہ مؤمنین نبی اور مؤمنین کہیں گے متى نصر اللہ، اللہ کی مدد آخر کب آئے گی، کب وہ وقت آئے گا کہ جب ہم نصرت الہی سے لبریز ہوں گے، یعنی جب جان بلب تک پہنچ جاتی ہے، جب بہت کٹھن وقت سے انسان گزرتا ہے، اس وقت ایک غیبی مدد شروع ہو جاتی ہے، اس وقت اللہ کہتے ہیں ہاں اب میرا بندہ جو خام تھا وہ پختہ ہو چکا ہے۔ لہٰذا ہمیشہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ نصرت الہی کے لیے کچھ شرائط ہے، ان شرائط سے ہمیں گزرنا ہے۔ اچھا مجھے یہ بات بہت زیادہ اچھی لگی، ہم ایز اے منتظرین، ہمارے لیے جو ٹائٹل سب سے زیادہ روایت میں استعمال ہوا ہے، کہا ہے طوبی للصابرین فی غیبتہ، کیونکہ ہمیں بھی صبر کرنا ہے، اہل مکہ کو صبر کرنے کو کہا ہے نبی اور ان کے ساتھ جو مؤمنین ہیں۔ اور ہم نے بار بار کہا کہ ہماری سٹوری اہل مکہ سے ملتی ہے، جو مکن لائف ہے، کیونکہ اس میں مسلمان بہت زیادہ مشکلات میں ہو اور منورٹی میں ہیں۔ ہم بھی ابھی عصر غیبت کبریٰ میں، ہمارے ساتھ وہی چیلنجز تقریباً ہیں جو عصر مکہ میں مسلمانوں کے ساتھ تھی۔ دیکھیں حدیث میں ہے کہ جو لوگ عصر غیبت کبریٰ میں صبر کرتے ہیں وہ طوبیٰ، وہ کتنے خوش نصیب ہیں۔ عصر ظہور عصر نصرت الہی کی طرح ہے، عصر غیبت نصرت سے پہلے، مدد الہی سے پہلے صبر و امتحان اور کٹھن اپنے آپ کو مضبوط کرنے کا وقت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب ظہور کا ٹائم آئے گا، عصر یعنی ٹائم پیریڈ، وہ جو ایرا آئے گا وہ عزت اولیاء الہی کا ہوگا۔ اس لیے کہا ہے عصر غیبت کو احادیث میں عصر حیرت کہا گیا ہے، عصر تردید کہا گیا ہے، یعنی جس دن انسان مسلمان جو ہے، مؤمنین جو ہے، منتظرین جو ہے، وہ تحیر میں آ جائیں گے، یعنی پریشان ہو جائیں گے، تردید بہت زیادہ آ جائے گا، یعنی شک و شبہات و کنفیوژن و جہالت اور بہت زیادہ اضطراب اور مشکل میں دین اور عقیدے کے بارے میں۔ لیکن جو لوگ اس وقت اپنے دین پر اور عقیدے پر کام کر کے مضبوطی سے صبر کے ساتھ رہیں گے، ان کے لیے بہت زیادہ فرج ہے، یعنی گشائش ہے، یعنی آسانی ہے۔ اس لیے پورا ایک باب ہے، باب من ابواب الفرج، صبر جو ہے وہ ایک دروازہ ہے خوشیوں کا، کیونکہ آپ جب صبر کرتے ہیں اس کے بعد وہی عسر کے بعد یسری آ جاتا ہے۔ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا ما احسن الصبر و انتظار الفرج، کیا ربط ہے، کیا ڈیپ کنیکشن ہے صبر میں اور انتظار فرج میں، کتنا حسین ہے وہ صبر جس میں آپ بیٹھ کر عصر ظہور کا انتظار، عصر دیدار امام، امام زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اور پھر امام رضا علیہ السلام پھر فرماتے ہیں کم من مؤمن و مؤمنہ متأسف و متحلف حیران حزین لفقدہ، یہ جو عصر غیبت کبریٰ ہے یہ مومنین کے لیے حزن و تحیر و پریشانی اور بہت ہی زیادہ کنفیوژن کا وقت ہے۔ اس وقت جیسے امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمیں دعائے حزین پڑھنی چاہیے، اور سب سے بڑا کام جو ہم ماہ مبارک رمضان میں کر سکتے ہیں نا، ایز اے منتظر، چونکہ یہاں کیا کہا جا رہا ہے فصبر، اور ہمارے لیے کہا گیا ہے کتنے خوش نصیب ہیں وہ صابرین جو غیبت کے زمانے میں ہوں گے، یعنی ہمیں ٹائٹل ہی صبر کا دیا گیا ہے۔ ایک تو امت محمدی ہے، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے، اور خاتم الوصیین کے بھی، تو صبر ہی صبر ہی صبر ہمیں زیب دیتا ہے۔ تو سب سے پیارا کام جو ہم کر سکتے ہیں وہ ہے ذکر قلبی، سب سے اچھا کام ماہ مبارک رمضان میں، سب سے پیارا ذکر ذکر قلبی، سب سے پیارا عمل جو ہے وہ گناہ سے نفرت ہے، دیٹس اٹ۔ یہ وہ 90% سلوک الی اللہ، اللہ تک پہنچنے کا وہ حسین راستہ ہے، کہ اس کے بعد جو 10% ہے نا وہ خود بخود آ جاتا ہے۔ اور بعض لوگ 60 years 50 years لگا دیتے ہیں اپنے آپ کو اس پیٹرن پہ چلانے کے لیے کہ there should be no sin in their life، یا کوئی گناہ نہ ہو، مسلسل حضور الہی میں اپنے آپ کو احساس کریں اور قلب جو ہے وہ متذکر رہے، دل سے آپ اللہ کو یاد کریں۔ اور مجھے یقین ہے کہ شہر اللہ کی ایک بہت بڑی برکت یہ ہے کہ ہم اعدل عدو کو زیادہ سے زیادہ پہچانے لگ گئے نا، کون ہے سب سے بڑا دشمن۔ اور مجھے یاد ہے کچھ لسنرز کہہ رہے تھے کہ ہمیں احساس ہوتا ہے کہ شیاطین
अगर गुल्लो जंजीर में है तो ये बुराइयां कौन कर रहा है? ये नफ्स है ना, पता चल जाता है ये नफ्स है, ये ख्वाहिशात नफसानी है, ये नफ्स अम्मारतुम बिस्सू है जो सबसे बड़ी रुकावट मेरे और मेरे रब के दरमियान है। इसलिए आप नमाज के बाद हर रोज क्या कह रहे हो? परवरदिगारा मुझे माफ कर दो, ये फुक रकबती, फुक का रकबती, यानी मेरी मेरी गर्दन, मेरा मेरी पीठ जो गुनाहों से भरी हुई है उसको उसको खाली कर दो, मुझे आजाद कर दो इन तमाम ख्वाहिशात नफसानी जो मुझे बदबख्ती की तरफ लेकर जा रहे हैं। लिहाजा बहुत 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 प्यारा पैगाम है, फसबिर इन्ना वादल्लाह हक, आप अपने आप से ये कहते रहो राजिया, फसबिर इन्ना वादल्लाह हक, यकीन है अंबिया थे तो देखो तो सही, यकीन है ना कि नमरूद और फिरौन जैसे कितने बड़े बड़े जालिम सफाक लोग थे, लेकिन वो सब नीसो नाबूद हो गए। तो ये सिर्फ कहानी नहीं है, ये सिर्फ हिस्ट्री नहीं है, ये सिर्फ कुरानी आयात नहीं, ये हकीकत है इंशाअल्लाह। वस्तग़फिर लिज़न्बिक वसब्बिह बिहम्द रब्बिक बिलअशी वलइबकार, इस्तग़फार करो। ये भी हुक्म आया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अच्छा, इसमें यह कि इस्तग़फार तलब मग़फ़रत करना, गुफरान का एक मानी है तलाफी करना, रिकवर करना, ठीक है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि क्योंकि आपको अभी क्या मिलने वाला है, एक बहुत बड़ी नुसरत मिलने वाली है, तो ये आपको बहुत बड़ी मदद मिलने वाली है, इसलिए आपने सब्र करो। तो सब्र की खुशखबरी देकर, फतह की खुशखबरी देकर, नुसरत की खुशखबरी देकर कहा है सब्र करो ताकि थोड़ा सब्र करना आसान हो जाए फ्यूचर का। जैसे हमें भी पता है कि वाह असर जहूर आने वाला है, वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, हमारी ही हर तरफ इंशाअल्लाह हुकूमत होगी सालेहीन की, मुत्तकीन के हक का बोला बाला होगा, तो आपके अंदर वो सब्र करने का जज्बा और ज्यादा उजागर हो जाता है। तो वादे नुसरत के बाद इस्तग़फार का हुक्म इस बात की कहते निशानी है कि उम्मत मुहम्मदी में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ अफराद की वजह से जो कसूर मौजूद है उसकी तलाफी की जाए। तो एक तो हम इस्तग़फार करते हैं अपनी तकसीर की वजह से, बिकॉज ऑफ आवर मिस्टेक्स, या लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों की जो गुस्ताखी है, जो खताएं हैं, उस पर इस्तग़फार और तलब मग़फ़रत कर रहे हैं रब्बे ज़ुलजलाल से। देखिए, अगर आपने सूरह गाफिर या सूरह मोमिन की आयत नंबर 55 को समझना है तो आपको सूरह फतह की तरफ जाना होगा। सूरह फतह में भी आयत नंबर 201 में कहा हुआ है, इन्ना फतहना लका फतह मुबीना लियाग़फिर लका لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر। It's such a beautiful आयत, इसको समझने के लिए कि फतह मुबीन और गुफरान ذنب इन दोनों में एक डीप कनेक्शन है, क्योंकि यहाँ पर भी वाद अल्लाह हक यानी फतह, यानी नुसरत, यानी विक्ट्री, यानी वो प्रॉमिस जो अल्लाह तबारक व तआला कर रहा है, लेकिन साथ साथ गम का भी जिक्र आया, गुनाह का भी जिक्र आया। तो गुनाह से मुराद यही है, यहाँ पर भी यही कहा गया है कि आपने आपको फतह मुबीन से हम नवाज रहे हैं कि आपकी तहरीक में मौजूद अगली और पिछली कुताइयों की तलाफी हो जाए। ये है वो माना, वगरना यकीनन जब जम से मुराद, गुनाह से मुराद जो है वो एक ये लिया जा सकता है कि दूसरों के गुनाहों को पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए इस्तग़फार तलब कर रहे हैं, ये एक माना जम का लिया गया है, वगरना खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन मासूम है। इस्मत इसलिए यकीनी सी बात है कि अगर नऊज़ु बिल्लाह अम्बिया मासूम ना होते तो हमें इताअत मुतलक का हुक्म ना दिया जाता, हमें जो कहा जा रहा है ना उनकी बिल्कुल इताअत करो, इसका मतलब क्या है कि वो यकीनन यकीनन खता से दूर है। तो तलब मग़फ़रत अपनी गलती की वजह से नहीं है, बल्कि एक और ताबीर यूं बताई गई है, अजमत इलाही को देखकर अपनी हकारत का एहसास करके नबी अकरम इस्तग़फार तलब करें। दैट्स इट, यू नो, गुनाह नहीं है बल्कि ये है कि या अल्लाह मैं बहुत ही ज्यादा कमजोर हूँ, या एक और मायना जो बताया गया, मुखालिफों की शर से हिफाजत के लिए। ज़म्ब यानी जब आप तबलीग फरमाते थे उस तबलीग की वजह से जो लोग आपकी मुखालफत करते थे, जो आपको अजियत देते थे,
उन से, उन असरात से आपको हिफाजत से रखने की खातिर कहा गया है कि आप क्या करें, इस्तग़फ़ार तलब करें। सो इस्तग़फ़ार जो नबी तलब करते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह कहते हैं, वो आपके दर्जात की बुलंदी के लिए। जिस तरह हम बीमार होते हैं तो हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, लेकिन नबी बीमार होते हैं तो नबी के दर्जात बुलंद होते हैं, क्योंकि गुनाह तो नहीं है जो माफ़ हो। जब नबी कहते हैं अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, वो सिर्फ तवाज़ुअ की वजह से, वो हम्बल हैं बारगाह इलाही में, ये वजह है। इंशाअल्लाह के बाद क्लियर होगी होगी। और ये तो मुझे इतना पसंद है कि फसब्बिह बिहम्द रब्बिक, जहां खुशी आती है वहां तस्बीह है। अल्लाह करे हमारी ईदे, हमारी खुशी के फंक्शंस हम्द इलाही से भरे हो। ये नहीं कि हम लोग खुशी में समझते हैं कि खुशी यानी शैतानी हो जाना, यानी बहुत सी जगहों पर ऐसा, अस्तग़फ़िरुल्लाह, यानी हम आज़ाद हो गए, जो करना है करो, बेहुदा अमल नहीं। यहाँ हमेशा नुसरत फतह के बाद इन्ना अतैना कल कौसर है तो फसब्बिह, या इदा जाअ नसरुल्लाह है तो फसब्बिह। अल्लाह कोई भी जब गिफ्ट देता है, खुशी देता है, तो शुक्राने में तस्बीह और हम्दे इलाही है। आयत नंबर 56 की जानिब हम जाते हैं, जिसमें यूं फरमाया जा रहा है, इन्नल्लदीन युजादिलून फी आयातिल्लाहि बगैर सुल्तानिन अताहुम। इस सूरह मुमिन में मुजादिला का बहुत ज्यादा जिक्र है, यानी लगता ऐसा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये सूरह नाजिल हुआ मक्का में, तो मुनकिरीन मुशरिकीन बहुत ज्यादा आपसे लड़ रहे थे, झगड़ रहे थे, और ये सुन के दिल रोने लग जाता है कि ये आयतें कितनी जहमत के साथ हम तक पहुंची हैं, कितना खून दिल मेरे नबी ने, कितनी अज़ियतें बर्दाश्त की, कितनी ज़ाहरी तोहीन आपकी होती थी, गुस्ताखी आपकी होती थी, ज़ख्म ज़बान आप सुनते थे, फिर जाकर एक एक आयत आप लेते और उसको पहुंचाते, और पहुंचाते पहुंचाते हम जैसे हकीरों तक पहुंचाए, और हम इसके कदरदानी नहीं करते। जो लोग मुजादला करते हैं आयात इलाही के बारे में, बहस करते हैं, झगड़ते हैं, वो जहन्नम में भी झगड़ते रहेंगे, क्योंकि झगड़ालू लोग यहाँ पर, जो झगड़ालू होंगे वो वहाँ पर भी झगड़ेंगे। इंशाअल्लाह हमारी सिफात ऐसी हो कि हमें लोग कहें कि ये तो सुलह पसंद है, इसको तो बहाना चाहिए मोहब्बत का, ना कि बहाना चाहिए लड़ने का। ये लड़ते हैं, बहस करते हैं, लेकिन कोई दलील नहीं होती, बिला मकसद इल्ज़ाम लगाते रहते हैं, कज बहसियों में बग़ैर किसी सनद के जो है, वो हवाले के जो है, वो जैसे जैसे अभी सोशल मीडिया में लोगों का कोई हवाला नहीं होता, कोई रेफरेंस नहीं होता, कोई पीछे तहकीक नहीं होती, और बहस कर रहे होते हैं, बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा, कितना इंसान को दुख होता है। इन हम इन फी सुदूरहिम इल्ला किबरुम मा हुम बिबालिगे। ये जो बिला वजह ऐसे ही दलील के बगैर गुफ्तगुएं करते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं, बहस करते हैं, ये तहकीक की वजह से नहीं कर रहे होते, उनमें वो थर्स्ट नहीं होती या तजस्सुस नहीं होता, बल्कि वो तकब्बुर की वजह से, यानी लड़ाई की वजह जो है वो किब्र है। किब्र, ये बहुत ज्यादा खतरनाक सी बात है। देखिए, इल्ला किब्रुन, वो जो तकब्बुर उनके अंदर है, मा हुम बिबालिगे, वो अपने उस तकब्बुर तक नहीं पहुंचेंगे, यानी उन्हें उसका उसका कोई फल नहीं मिलेगा। ए मेरे नबी, आप मुतमइन रहे, मा हुम बिबालिगे, फस्तईज बिल्ला, फस्तईज बिल्ला, ए मेरे नबी इस्तआज़ा तलब करो, पनाह लो, इन्नहू हुवस्समीउल बसीर, क्योंकि हु कुल हुवल्लाहु अहद, हु या हु या मन ला हु, वो रब जो है वो समीह है, बसीर है। आप अभी बहुत आलम गुरबत में है, आलम तन्हाई में है, आप यकीन कीजिए, अगर आप सफ़र तबलीगी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ें, मैं जब भी मक्की सूरों को पढ़ रही होती हूँ, मुझे जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा भी याद आती हैं, और आपका वो सफ़र याद आता है, रहलते जनाब खदीजा के बाद जब आप शहर ताइफ तक तन्हा तशरीफ ले गए थे, क्या हुआ आपके साथ? इंशाअल्लाह यौम रहलते जनाब खदीजा, मुझे ज़रूर उसका जिक्र करना चाहिए, क्या क्या अज़ियतें आपने बर्दाश्त की,
वो उसका उसका अजर जो है वो परवरदिगार आलम यकीनन यकीनन नबी को तो दे ही रहा है। और इंशाल्लाह आप जैसी मोमिनात जो जहमात नबी और जो तकलीफ़ नबी ने कुरान के लिए उठाई हैं उसका बदला इस अंदाज से दे रही हैं कि आप इस कुरान से इश्क और मोहब्बत कर रही हैं, इंशाल्लाह आपको भी परवरदिगार आलम अजर अजीम इनायत फरमाए। आयत नंबर 57 में फिर दिलासा दिया जा रहा है कि ए मेरे नबी, ये जो कुफार आपको अजियत दे रहे हैं, तंग कर रहे हैं, आपको गुर्बत और तन्हाई और शब अभी तालिब में बिल्कुल तन्हा छोड़ दिया है। लोग मुझसे कह रहे थे माह मुबारक रमज़ान है, हम लोग घरों में बंद हैं, हम लोग आइसोलेशन में है, कितनी गुर्बत है। तो मैंने कहा आप ज़रा शैब अभी तालिब का वक्त तो याद करें ना, हमारे नबी हैं, आप ज़रा इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम तकरीबन 10 साल से ज़्यादा जो जिंदान में रहे याद करें ना, ना आपने तबलीग की, ना आप अपने घर वालों से मिले, ना आप बेतुल्ला तशरीफ़ ले जा सके, आपने किस तरह अल्लाह की इबादत की बंदगी की तको तन्हा, या जिंदानों में वो भी 10-10 साल से ज़्यादा और 3 साल से ज़्यादा मुसलसल बेतुल्लाह के करीब रहते हुए जो है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बायकॉट हुए हुए उस छोटे से दर्रे में थे। आप सोचें जनाब ज़हरा, इमाम अली, जनाब अबू तालिब, जनाब खतीजा के साथ कितना सख्त वो वक्त था, कितना कठिन वो वक्त था। तो लिहाजा नबी से ये नबी को तसल्ली दी जा रही है कि लखल्कुस समावाति वल अर्ज अकबरु मिन खल्क़िन नास, ये जो कुफार आपको तंग कर रहे हैं ना, ये तो कुछ नहीं है, अल्लाह वो अजीज है। अजीज का क्या मतलब था? माइटी, वो गालिब आने वाला, ठीक है, कि उसके पास तो इन नास की खिलकत से भी बालातर खिलकत, यानी कुल कायनात। आप जरा अकेले में सोचे, जो ओशंस है, जो गैलेक्सीज है, न जाने वहाँ क्या सिस्टम है, कितनी मौजूदात है, उन सब को चलाने वाला, उन सब पर कादिर मुतलक रब कैसे आपको निजात नहीं देगा इन छोटे से, हम कहेंगे ना चूचे मुचे छोटे मोटे कुफारों से, दे आर नथिंग, दे आर लेस देन, यू नो आई डोंट नो, कोई इंसेक्ट से भी कमतर है व्हेन वी कंपेयर इट विद डेफिनेटली खल्क़ुस समावात वल अर्ज। लाम यहाँ पे लाम कसम अल्लाह मतवाई कहते हैं कि खुदा की कसम, अल्लाह की कसम, इंडीद लखल्क़ुस समावात अकबर मिन खल्क़िन नास वलाकिन्ना अक्सर अन्नास ला यालमून, लोगों को नहीं पता, लोग नहीं समझते, अपने आप को पता नहीं क्या समझ बैठते हैं। वमा यस्तवी अलअमा वलबसीर वल्लदीन आमनू वअमिलु सालिहात वलमुसी क़लीलम मा ततज़क्करून। अब यहाँ पता चलता है कि यकीनन यकीनन अदल इलाही इस बात पर, यानी अदल इलाही की वजह से कयामत का होना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि दुनिया में कुछ आमा है, कुछ बसीर है, कुछ बीना है, कुछ नाबीना है, कुछ जाहिलों की तरह है और कुछ बहुत अच्छे अच्छे आमाल अंजाम दे रहे हैं, और दोनों जो है वो बड़े मज़े से बराबर होकर मर जाते हैं, जबकि दोनों बराबर नहीं है। जैसे आप बहुत नेक, मैं बहुत गुनाहगार, मैं ज्यादा खा पी के मजे करके मर जाऊं और आप बहुत जहमतें देख कर दुनिया चली जाए, कहां से कौन सी अक्ल इसको कबूल करती है। लिहाजा जब आमा और बसीर, जब सालेह करने वाला और मुसी यानी बुरा करने वाला बराबर नहीं है, तो कोई आलम तो हो ना जहां आके पता चले कि इन ना बराबरी को अलियाम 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 क्या है, इम्ताज़ुल मुजरिमून, मुजरिम और सालेह जो है वो अलग हो जाएंगे, यहाँ सब के सब मिक्स हैं। ये बहुत अहम इसको बताया कि ए नबी, जो कुफ्फार तुम्हें तंग कर रहे हैं और हम जो असर गैबत कुबरा में हैं, मक्की हमारी सम हाउ लाइफ है, तो इसमें भी हमें कहा जा रहा है ये जो हम इतनी अजियत में हैं अपने ईमान को बचाने के लिए, ये बहुत जल्द ये फ़र्क आ जाएगा कि मुसी को जुदा कर दिया जाएगा सालेह से। आयत नंबर 59, इन्ना सा'अता ला आतिया ला रैबा फी, सा'अ आने वाला, सा'अ यानी क़यामा, या वो वक्त, वो अदालत का वक्त आने वाला है, वलाकिन्न नास ला युमिनून, हमारा ईमान नहीं है, इस्लाम शायद है, मानते हैं क़यामत है, लेकिन उस क़यामत को आप दिन में कितनी मरतबा याद करती हैं, जो दिन में 20 टाइम्स याद करे कयामत को, वो सही माना में जो है इमाम का मुंतजर है और हक अदा कर रहा है इंतज़ार का। तो आप अगर बैठ के लिखें
कि आप दिन में कैसे 20 मरतबा क़यामत को याद करती हैं। मैंने लिखा है मसलन जब आप कुरान की तिलावत कर रही हैं, जब आप वुजू कर रही हैं, आप कहती हैं कि अल्लाहुम्मा आतिनी किताबी बेयमीनी, यानी आप कह रही खुदावंदा मुझे अच्छे काम करने की तौफीक दे पा रहे, इलाहा मैं कोई आज गुनाह ना करूं, आप अल्लाह से मगफिरत तलब कर रही होती हैं। जब आप अपना चेहरा देखती हैं आईने में, आप कहते हैं अल्लाहुम्मा हसन खुलकी, तो उस वक्त भी आप कहती हैं अल्लाह मेरे जाहिर को ना देख, मेरे बातिन को देख। तो ये बहुत सी जगहें हैं, आप देखें कितना आप कुनूत में, सुजूद में, दुआओं में, सोने से पहले जागते ही आप कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह लजी अहयानी बादन बादन ममातनी, इससे पहले कि तूने मुझे मार दिया था, यानी मौत, मौत है ना, नौम में, नौम, नौम को मौत सोगरा कहते हैं, कि हमारा सोना जो है वो एक तरह से मौत है। तो आप उस वक्त भी याद कर रहे होते, जो याद करते हैं हाँ उनके लिए यकीनन यकीनन जो है वो साआ हकीकी माना में करीब है। आयत नंबर 60। अभी तक दो मशहूर आयतें अल्हम्दुलिल्लाह हमने सूरह गाफिर सूरह मोमिन में पढ़ी है, एक आयत फ़व्विदु अम्री इलल्लाह और दूसरी आयत वक़ाल रब्बुकुम उद्उनी अस्तजिब लकुम, रब्बुकुम उद्उनी अस्तजिब लकुम। तो ये बहुत ही मशहूर आयत है। बहुत अच्छा होगा हम कभी बैठकर इन आयतों की खत्ताती करें, कैलीग्राफी करें, लिखें। मैं बहुत खुश होती हूँ जब मुझे आप लोग बताते हैं कि आप लोग कितना प्यारा प्यारा अल्हम्दुलिल्लाह तफसीर कुरान को समरी करके लिख रहे होते हैं। बहुत सी मोमिनात मुझे भेजती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हदीस में है कि कुरान के बारे में आप लालची बनो, ठीक है, कैसे लालची बनो, हर सवाब के लिए, सवाब के लिए लालची यानी ग्रीडी होना बहुत अच्छी सिफत है, ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करो। जैसे मसलन कुरान का देखना सवाब, छूना सवाब, पढ़ना सवाब, सुनना सवाब, कुरान को पढ़ते हुए रोना सवाब, समझना तो सवाब ही सबसे बड़ा सवाब जो हम अल्हम्दुलिल्लाह ये काम अंजाम दे रहे, और लिखना भी सवाब। सारे सेंसेस से आप पूरे अपने सेल्स को, वजूद को जो है वो कुरानी बना दें, ठीक है, कितना अच्छा होगा। आप खत्ताती करें, ये आयतें कभी लिखें, तोहफे के तौर पर आप दें। हदीस में है कि जब तक वो राइटिंग रहेगी आपको सवाब मिलता रहेगा। तो यहाँ पर बहुत ही मशहूर आयत कि मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। अच्छा, यहाँ एक हुक्म है और एक वादा है। हुक्म क्या है? मुझे पुकारो। वादा क्या है? कबूल करूंगा, ठीक है, ये वादा है अल्लाह का। हम लोग ज्यादातर क्या करते हैं, हमारी सारी सारी बहस वादे पर होती है, नऊज़ु बिल्लाह, हम अल्लाह पे, अल्लाह से लड़ते रहते हैं कि अल्लाह तू तूने पूरा नहीं किया, तू कब देगा, कब इस्तजाबत होगी, दुआ क्यों नहीं मुस्तजाब हो रही है ना, या इस टॉपिक पे हम ज्यादा बोलते हैं, ज्यादा सवाल आते हैं। आप खुद बताए ना, है ना ये नाइंसाफी है ना, ये नाइंसाफी है कि वादे इलाही पर हमला ही हमला है, लेकिन वो जो हुक्म है उसके बारे में हम लोग इतना केयरलेस हो जाते हैं, जबकि बात सारी हुक्म की है कि हुक्म पूरा हो जाए तो बात बन जाएगी। हुक्म अगर पूरा हो गया तो तकदीर बन जाएगी। वो हुक्म क्या है कि काश काश इंसान से दुआ सादिर हो जाए, यानी हम दुआ करें, हम हमारे अंदर वो पुकार निकल आए, काश हमारे दिल खाशे हो, हमारे पूरे वजूद से हम अल्लाह को पुकारें। जिस तरह मिसाल में क्या मिसाल दूं, जैसे भूख, जब आपको भूख लगती है तो आप सिर्फ नहीं कि तो मुझे भूख लग रही है, आपका पूरा जिस्म निढाल हो जाता है, और जो बच्चा जो है वो किस तरह से दुआ करता है, जहाँ जो चीज़ पड़ी है वहां तक पहुंचने के लिए वो क्रॉल करता है, वो चीज़ों का जो है सहारा लेता है, ये है पूरे वजूद से इजहारे आजिज करना। सही, खाने की जिस तरह तलब होती इस तरह दुआ की तलब हो, काश हमारे दिल गाफिल ना हो, जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ला यकबलु दुआ दुआ कल्बिन साह, जो गाफिल दिल है उसकी दुआ कबूल नहीं होती। काश हम यकीन की हालत में दुआ करें, हमें यकीन हो कि हमें उसका जवाब मिलेगा। नबी फिर फरमाते हैं उद्उल्लाह व अंतुम मूकिनून बिल इजाबा, देखिए हमेशा को मेरी दुआ कंफर्म कबूल है, हो ही नहीं सकता, और फिर आप हुस्ने ज़न रखो, को मुझे यकीन है मेरा रब ने यूं सुना है क्योंकि मैंने हुक्म की तामील की है, दुआ मैंने सच्ची की है, मेरा दिल खाशे
और मैंने खुशू कल्ब के साथ हाजिर दिल के साथ दुआ की है, इसलिए मेरी दुआ कबूल होगी। तो आपकी दुआ यकीनन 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 कबूल होगी। लेकिन कबूलियत कैसे कैसे होती है मैं आपको बताऊंगी, कबूलियत के भी मुख्तलिफ तरीके हैं, हम उसको नहीं समझते। अच्छा, कबूल ताकि हमारी दुआ कबूल हो जाए, हुक्म हुक्म सही हो जाए, हुक्म क्योंकि हम हुक्म सही अंजाम नहीं दे रहे ना, दुआ सही नहीं कर रहे, तो उसके लिए कुछ बताया गया है कि नंबर वन, जैसे मैंने आपसे कहा कि दिल गाफिल ना हो। नंबर टू कहा गया है कि खुशी के हालात में भी दुआ करो, ताकि गम के दिनों में जब हम दुआ करें तो हमारी दुआ कबूल हो जाए। ठीक है, मन सर रहू अस्तजाब लहू फिशिद्दा फलयुक्थिर दुआ फिर रखा। रखा यानी जब आप बिल्कुल कंफर्टेबल लाइफ पे हो उस वक्त भी दुआएं अबू हमजे सुमारी रो रो कर पढ़ो, उस वक्त भी मुनाजात रो रो कर पढ़ो। और फिर जब आप मुश्किल में हो आप पढ़ोगे तो फरिश्ते नंबर वन आपकी आवाज़ से आशना होंगे। अदरवाइज पता है वो क्या कहते हैं, हुज शी हुज दिस राजिया, वी डोंट नो, शी नेवर एवर यू नो यूज टू वीप और क्राई द वे शी इज क्राइंग नाउ, यू नो ये कौन है, हमने तो कभी इसकी रोने की आवाज़ सुनी ही नहीं, अब जब मुश्किल में आई तो रो रही है सिर्फ, यू नो, तो फिर इस्तजाबत थोड़ा कम हो जाता है। फिर कहा जो अगर दूसरों के लिए आप दुआ करें, दुआ उल मर ले अखी है बेज़ाहर लगैब, जब वो ना हो गैबत यानी गायब है आपका भाई आपकी बहन आपका कोई दोस्त और आप दुआ करोगे तो युदर्रुर रिस्क वा यदफ़ुल मकरूह, रिस्क में कसरत आती है और मकरूह और कराहत और तमाम बलाएं आपसे दूर हो जाती है। और एक और शर्त जो हमारी दुआ को दुआ बना देता है वो ये है कि लो अन्न बाकियन बका फी उम्मा लरहमू, कहते हैं किसी कौम में अगर एक शख्स रोए गिरिया करे तो तमाम उन अफराद पर जो है वो परवरदिगार आलम रहम करता है। इसलिए मैंने ऐसी याद रखने के लिए कहा है, रमज़ान का रूट वर्ड है ना रमज़ा, रम्ज रे यानी रोना, ख़ास तौर पर रात को रा, ठीक है, रे से आप ये याद रखें, मीम मुस्कराना दिन को, सूरह मुजम्मिल की तरह हमारी रातें हों, सूरह मुदस्सिर की तरह हमारे दिन हों, कि आप रातों को रो जैसे मौला अमीरुल मोमिनीन बुक्का अल्लैल थे, लेकिन दिन को बहुत मुस्करा के लोगों के साथ लोगों के मुश्किलात को हल करते थे, एक्टिव रहते थे, प्रोडक्टिव रहते थे। तो मीम से मुस्कराहट आप ले लें, अपना अखलाक अच्छा रखें, रोज़े की वजह से बद अखलाक ना बने, ऐसा ना हो बच्चे कहें कि हाँ ये रमज़ान ख़त्म हो जाए और हमारे घर वालों का अखलाक अच्छा हो जाए। और ज़ात से आप याद रखें, ज़िया उल वक्त के वक्त में ज़ाया ना करूँ, मेरे आमाल ज़ाया हो जाएंगे। और वक्त हम ज़ाया करते हैं तो आमाल ज़ाया होते हैं, क्योंकि बेहुदा काम से गुनाह की तरफ बंदा जाता है और गुनाह की वजह से आमाल कबूलियत से ख़त्म हो जाते हैं। सो जो दुआ से दिलचस्पी नहीं करते ना, वो दर हकीकत परवरदिगार आलम की दरगाह से रांदा, यानी खुदा ने उन्हें छोड़ दिया है। तो दुआ से दिलचस्पी इंशाअल्लाह हम आहिस्ता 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 अपनी बढ़ाएं। और एक और जो चीज़ हमें दाई बना सकती है अच्छा दुआ करने वाला, वो है रात की तारीकी। परवरदिगार आलम यह आवाज़ बुलंद करता है, हल मिन दाइन फ़ाउजीबो, कोई है, रात हो गई है, कोई है जो मुझे पुकारे ताकि मैं जवाब दूँ, हल मिन साइलिन फ़ाउतीहि सुअला, कोई है साइल कि मैं उसकी सवाल को अता करूँ, हल मिन यस्तग़फिर या मुस्तग़फिर, कोई है जो इस्तग़फार कर रहा है, हल मिन ताइब, क्या कोई है जो तौबा कर रहा है, मैं उसकी तौबा को कबूल करूँ। ये चार आवाज़ें परवरदिगार आलम रात की तारीकी में हमारे लिए बुलंद करता है, ताकि हम इंशाअल्लाह बारगाह इलाही में जाएँ। तो परवरदिगार आलम ने कहा, इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, यानी दुआ को इबादत क्या मुख्खुल इबादत कहा, कि जो जो इससे रुख मोड़ ले और तकब्बुर करे और बारगाह इलाही में बार बार ना जाए, मस्त ज़िंदगी गुजारे, तो सैयद खलून जहन्नम दाखिलीन, जलील होकर वो अनकरीब जहन्नम में दाखिल हो जाएंगे। देखिए खालिक और मखलूक में यही फ़र्क है कि मखलूक साइल के सवाल से तंग आ जाता है, लेकिन खालिक न सिर्फ खुश होता है बल्कि ना आने पर नाराज़ होता है। तो दुआ न करना एक बहुत बड़ी बदबख्ती है इंसान के लिए। सूरह फुरकान की आयत नंबर 77 को पढ़ें, ताकि दुआए अबू हमजा सुमाली, दुआए इफ्तिताह जैसे इस रिच और ख़जाना और ट्रेजर और हमारे इतना अजीम ये नेमत इलाही है जो हमें
قوی سے قوی سے قوی تر کر سکتی انشاءاللہ، اس سے محروم ہو کر ہم ماہ مبارک رمضان سے وداع نہ کریں انشاءاللہ. سورہ فرقان آیت نمبر 77 میں کہا قل ما یأبأ بکم ربی لولا دعاءکم، اللہ تمہاری پرواہ نہ کرتا اگر تم دعا نہ کرتے. تو دعا کیا ہے؟ دعا صرف یہ نہیں ہے کہ بس مجھے یہ چیز دے دے. اچھا، میں دعاؤں سے مجھے پتہ چلتا ہے کہ سامنے والے کی سوچ، فکر، زندگی کا ہدف کیسا ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا لائیو شوز وغیرہ ہو رہے ہوتے ہیں ہادی ٹی وی یا ہدایت ٹی وی وغیرہ میں، تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ اتنی مثلا ہم حرم میں بیٹھے ہوئے اور لوگ کہہ رہے ہیں آپ دعا کریں ہم میرے بابا کے پاس مثلا یہ نہیں ہے یہ مل جائے، فلاں کی شادی ہو جائے، صرف یہی پر ذہن گھومتا رہتا ہے، مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. دعا یہ نہیں ہے کہ صرف آپ کو وہ چیز مل جائے، ہو سکتا ہے وہ چیز آپ کو نہ ملے. مولا علی علیہ السلام نے لیٹر نمبر 31 میں بڑی مزے کی بات کہی ہے، میرا دل نہیں چاہ رہا، وقت کم ہے، میں جلدی سے یہ کہتی ہوئی گزر جاؤں کہ آپ فرماتے ہیں ربما سألت الشیء فلا تؤتاه، ہو سکتا ہے آپ کچھ مانگیے اللہ نہ دے، وہ اونچی تو خیر امن ہو، جو آپ نے مانگا ہے وہ نہ دے اس سے بہتر آپ کے لیے رکھ دے، عاجلا او آجلا. عاجل یعنی دنیا میں، جو عجلا عجول یعنی جلدی جلدی، جو جلدی یعنی دنیا یعنی ابھی ابھی دے دے گا، آجل الف کے ساتھ یعنی آخرت، یہ آخرت کے لیے رکھ دیتا ہے. اچھا، ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں میں نے دعا کی قبول ہی نہیں ہوئی تو کیا ہو، کیا اتنی میری محنت ضائع کی؟ نعوذ باللہ. اس کا مطلب ہے آپ کی زندگی میں آخرت نہیں ہے، اس کا مطلب ہے آپ بس یو نو یو مینس دس 80 years دیٹس اٹ. میں تو کہتی ہوں یہ دنیا اتنی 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 حقیر ہے کہ یہ میرے قابل نہیں ہے، اہل ایمان کے قابل نہیں ہے، اتنی حقیر، اتنی چھوٹی سی ہے. سو مولا علی کا یہ جملہ یاد رکھیں، نہج البلاغہ میں ہے، لیٹر نمبر 31 میں ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ جو آپ نے مانگا ہے اس سے بہتر یا یہی دے گا یا آخرت میں دے گا، دیٹس اٹ. یو نو یہ ہو گیا وعدہ پکا. دیکھیں ہم کچھ مانگ رہے ہوتے ہیں، مجھے ایک واقعہ بڑا اچھا لگتا ہے کہ ایک بچی جو ہے وہ بہت ہی ڈیسنٹ انداز سے ایک شاپنگ کرنے جاتی ہے اور بڑے ادب سے کچھ کہتی ہے شاپ کیپر سے کہ مجھے یہ دے دو، مجھے یہ دے دو. شاپ کیپر دیکھتے ہیں کتنی مؤدب بچی ہے، تو کہتا ہے کہ تمہیں جو چاہیے تم اٹھا لو، یہ جتنی یہاں پر کینڈیز پڑی ہوئی ہے اٹھا لو. تو وہ بچی اتنی سمجھدار ہوتی ہے، کہتی ہے اے شاپ کیپر تو خود مجھے دے دے، کیونکہ میں اٹھاؤں گی، میرے ہاتھ بہت چھوٹے ہیں، مجھے نہیں پتا سب سے اچھی چیز کون سی ہے. تو شاپ کیپر ہے، تیرا ہاتھ بھی بڑا ہے، تجھے پتا بھی ہے. یہ بہت چھوٹی سی مثال، ہم خود چوز کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں خدایا یہ دے دے، میری سوچ، میں مصلحت کیا جانتی ہوں، کچھ بھی نہیں جانتی. اللہ خدایا تو دے دے، تجھے جو پسند ہے. پھر مولا علی فرماتے لو صرف عنک لما ہوا خیر لک، یا وہ تمہیں دیا ہی نہیں جاتا، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، نہیں دیتا. آخرت میں تو ثواب تو ملتا ہے لیکن دنیا میں نہیں دیا جاتا. کیوں؟ لرب امر قد طلبته فيه هلاك دينك لو اتيته، تم نے ایسی چیز شاید مانگی ہے جس سے تمہارا دین تباہ ہو جائے اگر اللہ تجھے دے دے. ہمیں سمجھ میں نہیں آتا، بس ہم کہتے ہیں ہمارے فلاں کنٹری کا ہمارا ویزا لگ جائے، فلاں یونیورسٹی میں میرا ایڈمیشن ہو جائے. لوگ اتنی بڑی بڑی ڈگری لے کر بیٹھے ہوتے ہیں، کچھ پتہ نہیں ہوتا، بعد میں کہتے ہیں آئی وش میں نے یہ نہ لیا ہوتا. علم نافع نہیں ہوتا نا، وہ علم نافع نہیں ہوتا. مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ بس لوگ کہہ دیں کہ یو نو آئی ہیو ڈن دس، کل اگر ضرورت پیش آئی تو مجھے کوئی جاب مل جائے. اتنے چھوٹے چھوٹے سے مقصد ہوتے ہیں، اللہ آپ کو کسی اور اچھے مقصد کے لیے شاید آپ کا وقت، آپ کی زندگی، آپ کی ڈگری، آپ کے جو پیسے ہیں وہ وہاں پر سپینڈ کرنا چاہتا ہے. تو لہٰذا دعا کائنات کے مصدر، یعنی مصدر یعنی جہاں سے سرچشمہ پا رہا ہے، جو مصدر طاقت ہے اس کی طرف رجوع کرنا ہے. دعا کائنات کے حاکم اعلیٰ، صاحب اقتدار، جو منبع فیض کے فیض سے اپنے آپ کو فیضیاب کرنا ہے. دعا یعنی تمام علتوں کی علت، پوری کائنات کے مالک حقیقی، صاحب اختیار، سرچشمہ قوت سے اپنے آپ کو متصل کرنا ہے. دعا کو ہم معمولی نہ لیں. اچھا جی، آگے چلتے ہیں ہم کس پر، کون سی آیت ہے؟ آیت نمبر 61 ہے، جو یوں کہہ رہی ہے اللہ الذی جعل لکم اللیل. دیکھیں دعا رات کو کرنی چاہیے، اور یہ رات لتسکنوا فی،
रात सुकून के लिए है, रात में वो सुकून है, यानी क्या, यानी रात जो है वो नमाज़े शब के लिए है जो सबसे ज्यादा इंसान को इज्जत और सुकून देती है। वह नहारा मुबसरा, नहार जो है वो आपको रोशन बनाए ताकि उस वक्त इंसान काम करे, एक्टिव रहे। और फिर कहा इन्ना अल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन नास वलाकिन्ना अक्सर नास ला यशकुरून। ये कितनी बड़ी नेमत है, अक्सर लोग इसको नहीं जानते। ये शब और रोज़ क्या है, दुआ नंबर 6 ऑफ सहीफे सज्जादिया, आप ज़रूर एक मरतबा पढ़ लें ताकि ख़ास तौर पर माह मुबारक के रमज़ान के शब रोज़ को आप समझ सकें। मैंने सोचा था आपके साथ शेयर करूंगी लेकिन वक्त नहीं है। दुआ नंबर 6 ऑफ सहीफे सज्जादिया सही मीनिंग बता रही है, व्हाट डज लेल मींस, लेल किस लिए खल्क हुआ है, और बाकी कितनी अजीम गुफ्तगू है इसमें जो हमें करनी चाहिए। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम खालिकु कुल्ली शेय ला इलाहा इल्ला हू फअन्ना तुफकून। ये अल्लाह जिसने इतना हसीन इस शब रोज को सजाया है, इतना परफेक्ट, और मुफस्सरीन ने जो बातें लिखी है, या खुदा मैं आपके सामने कैसे जिक्र करूं कि हर हरकत, ये मकदार, ये हसीन तवाजुन, ये सब के सब, ये गर्दिशे शब व रोज, ये कुर्रे अर्ज, ये सब कुछ जो है हर जी रूह की जिंदगी इसी पर मौकूफ है। अगर ये सब कुछ ना हो तो हम जिंदा ही ना रह सके। इतनी बड़ी अजीम नेमत है, रब कह रहा है ये सब कुछ उसी के कब्जे कुदरत में है, हमारी जान भी उसके कब्जे कुदरत में है। खालिकु कुल्ली शेय ला इलाहा इल्ला हू, तो तुम कहाँ जा रहे हो, फन्ना तुफकून, उस जात को छोड़कर किस वाहिमे की तरफ तुम भटक रहे हो। तुफकून यानी भटकना, जाना। कुरान में एक और जगह भी आया है, एना तजहबून। आप लोग को मैं ये होमवर्क देती हूँ, आप लोग सर्च कीजिएगा कहाँ कहाँ ये आयत आई है, एना तजहबून, फाइना तजहबून, तुम लोग कहाँ जा रहे हो। दूसरी आयत में फिर ये तुफकून, युफक का लफ्ज आया है जिसका मतलब है भटकना। कदालिका युफकुल्लदीन कानू बि आयातिल्लाही यजहदून, इस तरह वो लोग भी भटके रहे जो अल्लाह की आयात का इनकार करते थे। यकीनन जब हम शब रोज को शब रोज नहीं समझते, हमें अपनी हद तक इन आयात को अपने से कनेक्ट करना है कि हमने किस तरह से आयात इलाही का एहतराम किया। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ा क़रारन वस्समाअ बिनाअन। या अल्लाह, इस ज़मीन में जो करार है, ये करार रब्बे ज़ुलजलाल ने दिया। अगर ये ज़मीन बेकरार हो जाती है ज़लज़ाल से, ज़लज़ले से, कहाँ इंसान की हयात मुमकिन है। अल्लाहुल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ करारा, और आसमान को इमारत बनाया, वसव्वरकुम फअहसन सुवरकुम, और ये जो सूरत इतनी हसीन रब ने बनाई है, जैसा कि सूरह तीन में भी रब अपने ऊपर फख्र करता है, क्योंकि कहते हैं ना अजीब अंदाज से इंसान इंसान का खड़ा होना, तवाजुन के साथ ये सर का बुलंद होना, ये हाथों का, ये कदमों का, अल्लाह अकबर, इस पर बहुत हसीन गुफ्तगू है। व सव्वरकुम फअहसन सुवरकुम व रज़क़कुम मिन अत्तय्यिबात ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन। के अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को करार, आसमान को इमारत बनाया, उसने तुम्हारी सूरत बनाई। अच्छा, मैं अक्सर ये सोचती हूँ ये सूरत जो रब ने बनाई, इसी सूरत से हम अल्लाह ही की दिल शिकनी करें, ये कैसे हो सकता है। बेहतरीन सूरत बनाई, तुम्हें पाकीज़ा रिस्क अल्लाह ने दिया। ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, ये आयत, खुदा जानिए ये खुद शुक्र है, और इस शुक्र की वजह से हमारी नेमत में इजाफा हो रहा है, और जन्नत के दरवाजे खुल रहे हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद हो रहे हैं, शयातीन चीख मार रहे हैं हमसे दूर हो रहे हैं, नफ्स से अम्मारा ज़ईफ हो रहा है और नफ्स से मुतमइन्ना कवी हो रहा है। ये है एजाज़ कुरान। और तुम्हारा रब है बस बाबरकत है वो अल्लाह, जो आलमीन का रब है, जो आलमीन का रब है। और टाइम हमारा तकरीबन ख़त्म हो चुका, ये आखिरी आयत हम कर लेते हैं, आयत नंबर 65 तक हम कर सके, मैंने सोचा था कि हम 69 तक करेंगे। हुवल हय्यु, अल्लाह हय है। देखिए हमारी हयात भी हयात है, लेकिन हम हमारे पास वो हयात नहीं है, अल्लाह की ज़ात ही जिंदा है जो बेज़ात खुद जिंदा
और दूसरों की जिंदगी का सरचश्मा भी है। हमारी हयात जो है वो आरजी है, अल्लाह ने दी हुई है। हुवल हय्यु ला इलाहा इल्ला हु। देख कितना तौहीदी जुमला है। ला इलाहा इल्ला हु का मतलब है ला इलाहा इल्ला हु, यानी कोई चीज मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं कर सकती सिवाय उसके। ला इलाहा इल्ला डॉलर नहीं, ला इलाहा इल्ला आई डोंट नो फेम नहीं, ला इलाहा इल्ला दूसरी चीजें नहीं, ला इलाहा इल्ला हु। इसकी कितनी हमें प्रैक्टिस की जरूरत है। फदउह मुखलिसीन लहुद्दीन, कि तुम दीन को उसके लिए खालिस खालिस करो और सिर्फ उसको पुकारो, तो आप देखिए आपकी जिंदगी में कितना कितना सुकून आता है। मुझे कुछ मोमिनात ने बताया कि जितनी जिंदगी कुरानी बनती है, लाइफ कंफर्टेबल हो जाती है, आपके अंदर वो सुकून आता है, तो आप वो सुकून स्प्रेड करने लग जाते हो। आप अगर मुखलिस बन जाओ, वो आपका काम है, तो अल्लाह आपको मुखलस बना देता है। अल्हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन। सचमुच तमाम तारीफें, क्योंकि हर चीज का वही खालिक है, वो अल्लाह रब्बिल आलमीन के लिए है। इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम हमारी जिंदगियों में लैल व नहार में वो बरकत इनायत फरमाए, कि इंशाअल्लाह ये लैल लैलतुल कद्र तक हमें तहारत पाकी बरकत के साथ ले जाए, और हम अपनी तकदीरों को कुरान के जरिए बेहतरीन तकदीर में तब्दील करें इंशाअल्लाह। परवरदिगार आलम हमें रिस्क कुरान, रिस्क दुआ, रिस्क मोहब्बत इलाही, मोहब्बत अहले बैत इनायत फरमाए। परवरदिगार आलम कुरान की शफाअत हम सबको नसीब करे, और इमाम असर इमाम ज़माना को इसने ज़ुहूर इनायत फरमाए, और हमारा नाम इमाम के कुनूत और सुजूद में शामिल फरमा दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।